मैं डॉक्टर आशीष जायसवाल, मैं एक पल्मोनोलॉजिस्ट हूँ। आज आपने देखा दिल्ली में ग्रेड 2 का जो ग्रेडेड रिस्पांस एक्शन प्लान है वो चालू हो गया है। ग्रेड 2 का मतलब हो गया है कि जो AQI है वो 300 को भी क्रॉस कर गया है। इसका मतलब है कि जो हवा की जो गुणवत्ता है वो बद से बदतर की तरफ हो रही है। अगर ये ऐसे ही चलता रहा तो विद इन दिवाली के आसपास जब पटाखों का शोर या पटाखों की जो धुएं हैं उससे ये चीज़ और हमारी दिल्ली भट्टी में कन्वर्ट हो जाएगी, पूरे NCR में प्रॉब्लम स्टार्ट हो जाएगी। केवल हम लोग घर में बैठे रहें इससे भी काम नहीं चलेगा, बाहर निकलना पड़ेगा। मगर हवा तो सबकी है तो सबको निकलना है और सबको इसकी तकलीफ होनी है। सबसे पहले हम इसमें क्या कर सकते हैं, तो जो लोग एट रिस्क पेशेंट्स हैं, जो ओल्ड पेशेंट्स हैं, जो लोग सुबह मॉर्निंग वॉक या लेट नाइट मॉर्निंग वॉक करते हैं वो अपने को लिमिट करें। हमें किसी भी तरीके से पॉल्यूशन के एक्सपोजर से बचना है। जो बच्चे शाम को अपना खेलने जाते हैं उनको भी अवॉइड करें कि शाम को आउटडोर गेम की जो थोड़ी लिमिटेशन करें। घर में आप अपना एयर प्यूरीफायर लगा सकते हैं। एयर प्यूरीफायर से देखा गया है जो लोग सिक लोग हैं, जो लोग बीमार लोग हैं, जो इम्यूनो डिफिशिएंट हैं या जो COPD अस्थमा के पेशेंट हैं, उनमें बड़ा ही आराम मिलता है। जो अपने पुराने मरीज अस्थमा या COPD के हैं उनमें इसका असर और ज़्यादा होता है। इसके कारण उनमें और तकलीफें बढ़ सकती है और ऐसे लोगों को जो अपना इनहेलर है या जो अपनी सारी दवाएं लेते हैं उसको और अच्छे से अच्छे लें। एक सबसे बड़ा प्रॉब्लम इस समय ये होता है कि जो सारा का सारा जो गर्म जो अपना धुआं है, दूषित हवा है, ये हमारे आसपास रहती है क्योंकि ठंडक का समय है। जैसे टेम्परेचर बदलता है स्मॉग होने लग जाता है और हमारे आसपास ही सारा धुआं रहता है। ऐसे में जो वायरल भी इस वेदर में बहुत बढ़ते हैं, जो कि आप देख ही रहे हैं कि हर घर में कोई ना कोई इसमें सर्दी खांसी से परेशान है। तो ऐसे में बहुत इंपॉर्टेंट है कि जब आप घर में रह रहे हैं तो वेंटिलेटेड घर रखें, थोड़ा हवा का आदान प्रदान हो, अपने को लिमिटेशन करें, अपनी प्रॉपर दवाएं लें। इसमें एक रोल वैक्सीनेशन का भी बहुत है। अगर जिनका वैक्सीनेशन ड्यू है H इन्फ्लुएंजा के शॉट्स का, वो भी जरूर से कर लें। अब जब भी बाहर निकले मास्क का यूज करें। किसी तरीके से हम लोग ग्रीन फ्यूल को प्रमोट करें, मतलब जब भी जाए इलेक्ट्रिक कार यूज करें या CNG यूज करें या पब्लिक ट्रांसपोर्ट यूज करें। अगर ज़्यादा है तो कारपूलिंग करें। किसी तरीके से हम लोग व्हीकल का कंजप्शन कम करें, क्योंकि हमें पता है दिल्ली में 3 लाख व्हीकल्स चलती है, यानी 3 लाख व्हीकल्स का धुआं। और जो मोस्ट कॉमन कॉज इस समय दिल्ली में है भी वो इसी व्हीकल का है, या जो हमारा जो वेस्ट है, हमारा बायोमेडिकल वेस्ट, उसके बर्निंग के कोल की बर्निंग से हो सकता है। ऐसे में आपको पता है जैसे अभी तो डीजल के जनरेटर में भी पाबंदी लग गई है। ऐसे जो भी कोल का यूज़ घर में कर रहे हैं, अगर हॉट ओवन यूज़ कर रहे हैं उसका यूज़ कम करें और बाहर भी ऐसा कोशिश करें कि भट्टी कम लगे, चीज़ें कम जलें। और अगर ये पराली पे देखिए कब से काम चल रहा है, इसको भी थोड़ा सा हमें लिमिटेशन करना पड़ेगा। पराली या दिवाली के पटाखे के कारण इतना नहीं बढ़ता, पर क्या होता है कि हम लोग इस समय सैचुरेटेड कंडीशन रहती है। ऑलरेडी AQI 300, 350, 400 रहता है, ठंडक रहती है, सारा का सारा पॉल्यूटेड हमारे साथ रहता है। इसमें ये चीज़ आग में घी का काम करती है और आग को एकदम जला देती है, पॉल्यूशन को जला देती है। केवल पराली या पटाखों पे बैन से काम नहीं चलेगा। जो एक पोल्यूशन है एक इंडस्ट्रियल प्रॉब्लम है। जितना इंडस्ट्रियलाइजेशन होगा उतना पोल्यूशन बढ़ेगा। हमें किसी तरीके से इस तरीके से काम करना है और ये काम एक दिन में नहीं होगा, ये अब इसमें सालों लगेंगे और ये करना पड़ेगा हम लोगों को। किसी तरीके से सारे सिस्टम को इम्प्रूव करना पड़ेगा, सब लोग को मिल के काम करना पड़ेगा, तभी चल पाएगा। ये केवल कोई नेशनल प्रॉब्लम है ना, इंडिविजुअल को सोशल लेवल पे और अपने पॉलिटिकल विल के साथ ही इस प्रॉब्लम को खत्म किया जा सकता है। ऐसे मौसम में एडवाइजरी ये होती है कि अपने को हाइड्रेट रखें, अपने को इन्फेक्शन से बचाएं और स्वस्थ रहने के जितने भी कारण हैं वो अपने सारे करें। इनफैक्ट आपको पता है पॉल्यूशन केवल चेस्ट के लिए नहीं, पॉल्यूशन जो लंग के अलावा जो कार्डिक पेशेंट उनके लिए भी खतरनाक है। पॉल्यूशन इनफर्टिलिटी से लेकर कैंसर तक कुछ भी कॉज कर सकता है। तो इसमें बहुत जरूरी है कि आप अभी से अपने को इस रिस्क से बढ़ें। आपने देखा होगा 2 साल पहले जो रिपोर्ट आई थी कि दिल्ली में जो बंदा औसतन रह रहा है उसकी उम्र 11 से 12 साल कम हो रही है केवल एयर पॉल्यूशन से। तो इस चीज़ को भी हम लोग को देखना है और इसको खत्म करना है। और हमें ये देखना है कि हम आगे की यंगर जनरेशन को क्या देके जा रहे हैं। सिगरेट स्मोकिंग और इस पे आपकी तरह घी का काम करती है, क्योंकि हम इस समय 11 से 12 सिगरेट का तो धुआं खुद ही ले रहे हैं। अगर आप उसमें से भी अगर स्मोक करते हैं तो आपके लंग को और डैमेज होने का प्रॉब्लम रहता है। इसलिए सिगरेट या अल्कोहल का भी सेवन इस समय पे हम लोग कम करें। देखिए जो काम पॉलिटिकल है वो पॉलिटिकल है, जो सरकारों का है वो सरकारों का, पर जो हमारे निहित जो हम पे रिस्पॉन्सिबिलिटी है हमें उसका भी वहन करना चाहिए। और किसी तरीके से जब हमारा समाज हेल्दी होगा तभी हमारा देश भी हेल्दी होगा। थैंक यू।